Assalamualaikum. आई होप सो विल बी फाइन. आई एम मोहम्मद सुल्तान. उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और अच्छी लाइफ गुजार रहे होंगे. तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐप के ऊपर वीडियो लेके आया हूँ जिसका नाम है बैटरी साउंड नोटिफिकेशन. बहुत ही मज़े का ऐप है. तो उसके पहले मैं आपको बता दूँ कि मेरी ये YouTube पे पहली वीडियो होगी मोबाइल के बारे में, मोबाइल के ऐप के बारे में. और इसके अलावा आपको मेरे YouTube चैनल पे कंप्यूटर के रिलेटेड भी वीडियो मिलती रहेंगी और मोबाइल के रिलेटेड भी मिलती रहेंगी. तो आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि ये मालूमात और भी लोगों तक पहुंच सके. ठीक है, पहुंच सके. तो हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं. चलते हैं ऐप में. बैटरी साउंड नोटिफिकेशन. ये बैटरी साउंड नोटिफिकेशन है. पहले ही हम इसमें बैक होम सॉस लॉन्च. सबसे पहले मैं आपको इसका एक ट्रिक चेक करवा देता हूँ कि ये किसके रिलेटेड है. अभी इसमें क्या होगा और क्या मज़ा आने वाला है. तो देखिएगा, ये ऐप है कि बैटरी साउंड नोटिफिकेशन है. जब आप चार्जिंग की पिन मोबाइल के साथ लगाएंगे तो आप अपनी वॉइस भी सेट कर सकते हैं. मैं आपको बताता हूँ. ये मैं मोबाइल की चार्जिंग की पिन मोबाइल के साथ लगाने लगा हूँ. तो ये देखना, देखा, ये अब मैंने खुद ही अपनी वॉइस पंजाबी में रिकॉर्ड की है. आप उर्दू में भी कर सकते हैं, इंग्लिश में भी कर सकते हैं, जो आपके जहन में हो, क्योंकि यहाँ पर वैसे रिंगटोन भी लग सकती है. तो ये अपनी मर्ज़ी होती है. आप चार्जर को उतार के देखते हैं. ये देखें, ये इसी तरह ये ऐप है. जब आप चार्जिंग की पिन मोबाइल के साथ कनेक्ट करेंगे तो तब भी बोलेगा, जब आप डिसकनेक्ट करेंगे ये तब भी बोलेगा. तो अभी हम इसकी सेटिंग करते हैं कैसे कैसे मैंने किया. उसके पहले इसका डाटा जो है क्रैप्ट कर देते हैं. बैटरी साउंड नोटिफिकेशन. Search shortcuts pop on it. Short app in permissions. No storage. Battery open by default. Advanced display over other store. App detail version 2. App detail advanced open. Battery 0. Data use storage 26.36 battery clear data click delete. Okay. Cancel. Storage back home sauce launch. चलो ठीक है, हमने डाटा क्लियर कर लिया. अब ऐप में चलते हैं. तो यार सॉरी, थोड़ी देर लगी. तो हम ऐप में चलते हैं और उसकी सेटिंग करते हैं जल्दी से. मेन्यू बी व्हाट यूट्यूब फोन YT screen बैटरी साउंड नोटिफिकेशन. इस ऐप में चलते हैं. बैटरी साउंड नोटिफ व्हाट टू डू इफ द ऐप डज नॉट वर्क. ऑन सम enable all help battery sound help enable help battery sound V close what to do on enable help troubleshooting. यहाँ पे क्लिक करना है. जब आप पहले इंस्टॉल करेंगे, करते हैं. Battery sound notification. Battery sound warning. Tutorials. Permissions. Troubleshooting. Contacts. V close. Battery sound notification. ठीक है, यहाँ पे इसे क्लोज कर देना. उसके बाद चलते हैं आगे. Battery sound V close. What to do? V close. इसे भी कर देते हैं. Battery sound notification on top. Battery sound notification on bottom.
Battery sound notification. Help. Troubleshooting. New service. ठीक है, अब ये फुल तैयार हो गया, यानी कि फुल इंस्टॉल हो गया। आगे और आपको कुछ भी नहीं करना, बस ये आपको इस तरह करना है, क्लोज़ करना है, यानी कि पहले हेल्प पे क्लिक करना है, फिर क्लोज़ करना है। क्लोज़ करने के बाद यहाँ पे आएगा न्यू सर्विसेज में आपने जाना है, ये न्यू सर्विस। ठीक है, न्यू सर्विस इसमें जाना है। Add new service. File Explorer. Checked. Audio file. Not mode. Save. Stop. Play. Add new service. ठीक है, यहाँ पे हम ऐड न्यू सर्विस में आगे यहाँ पे आगे चलते हैं। Play. Save. Mode. Checked. Connected. ठीक है, ये पहले चेक करना जो ये कनेक्टेड पे है, यानी कि इसका मतलब ये है कि जब आप चार्जर को कनेक्ट करें, यानी कि मोबाइल के साथ मोबाइल की पिन लगाएं तो तब ये बोले। ठीक है, उसके बाद Not checked. Disconnected. ये डिसकनेक्टेड है। जब इस पर चेक करेंगे तो जब आप चार्जर को उतारेंगे मोबाइल के साथ मोबाइल से तो तब ये बोलेगा। ठीक है, यहाँ पर आप अपनी जो मर्ज़ी वॉइस सेट कर सकते हैं। मैं आपको बताने लगा कि वॉइस कैसे सेट करनी है। पहले Checked. Connected. कनेक्टेड है चेक, ठीक है, चेक कनेक्टेड भी है, तो हम अब ये कनेक्टेड की पहले वॉइस चूज़ कर लेते हैं कौन सी लगानी है। तो पहले हम चलते हैं। Not checked. Sound. Checked. Audio file. ये देखें, ये चेक ऑडियो फाइल पे है। इसके अलावा File Explorer. Not checked. Ringtone. ये आप रिंगटोन पे भी चेक करके तो रिंगटोन भी लगा सकते हैं। तो हम अपनी वॉइस लगाते हैं, तो चलते हैं फाइल एक्सप्लोरर में। File Explorer. Voice change. Name. And G. ये मेरी वॉइस है जो पंजाबी में, ऐसे मैं करता हूँ। Add new service. Not check. Say play. Add play. ठीक है, यहाँ पे भी इससे आप चेक कर सकते हैं, करते हैं, वही लग गई है। ठीक है, ये लग गई है यहाँ पे। Save. यहाँ से आप सेव कर सकते हैं, तो सेव कर देते हैं। Battery sound notification. New service. ठीक है, अब हम न्यू सर्विस से यानी कि उससे बाहर आ गए, दोबारा इसमें चलते हैं। Add new not checked. File Explorer. Not checked. Connected. ठीक है, हमने ये कनेक्टेड की वॉइस चूज़ कर ली है, तो आगे डिसकनेक्टेड की वॉइस चूज़ करते हैं। Not checked. Sound. Check. File Explorer. यह फाइल एक्सप्लोरर, इसमें चलते हैं। Voice change. Audio. G. Audio. ठीक है, ये मेरी दूसरी है जो डिसकनेक्टेड चार्जिंग को करे तो बोले, तो करते हैं। Add new service. Checked. Not checked. Checked. Not mode. Save. Stop. Play. ठीक है, ये प्ले करके देखते हैं। Stop. Save. Battery sound. ठीक है यार, ये ठीक है भाई, ये फुल सेटिंग हो गई इसकी। तो हम इसे बैक चलते हैं, तो देखते हैं ये हमारी चार्जिंग को मैं एक दफ़ा फिर लगाता हूँ दोबारा। तो ये मैंने कनेक्ट किया, लेकिन यार वॉइस थोड़ी उल्टी सीधी हो गई है कनेक्टेड, तो ये वैसे आप सही कर लेना। तो मुझसे ज़रा थोड़ी गलती हो गई है, तो अब चार्जिंग को उतारता हूँ। ठीक है यार, ये वॉइस थोड़ी उल्टी हो गई हैं, जो डिसकनेक्टेड करनी थी वो कनेक्टेड भी हो गई, जो उस पर करनी थी वो उसकी हो गई। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो आप भी इस तरह इसकी सेटिंग करें और इन्जॉय करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। Verify fingerprint or enter PIN. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।